हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट एस्टिकफ डी सिरप। आज हम बात करने वाले हैं गाइस एस्टिकफ डी सिरप के बारे में। तो इसमें हम जानेंगे सबसे पहले इसके यूजेस के बारे में, एस्टिकफ डी सिरप यूजेस क्या होते हैं, और नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, यानी इस सिरप को पीने के बाद में हमारी बॉडी पर क्या क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं वो हम जानेंगे। और लास्ट में हम जानेंगे इसके वर्क के बारे में, ये किस तरह से हमारी बॉडी पर वर्क करती है, या कह सकते हैं खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली सिरप, या खांसी से तुरंत राहत दिलाने वाली सिरप। तो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करेंगे वन बाय वन इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सो गाइस, सबसे पहले हम जान लेते हैं एस्टिकफ सिरप डी के बारे में। तो इसमें ये जो बनी होती है हमारी, ये 3 मेडिसिन से कॉम्बिनेशन से मिलकर के बनी होती है, जिसमें से सबसे पहले जो हमारे पास होती है, जो ड्रग होती है इसके अंदर, वो होती है फेनिलफ्राइन, क्लोरफेनामाइन मलेट और डेक्स्ट्रोमेथसोन। तो ये जो डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड जो सूखी खांसी से हमें, ड्राई कफ से हमें रिलीफ दिलाता है, और फिनाइलफ्राइन जो एक कंजक्शन है, जो कि नाक का बंद होना या नाक बंद हो जाने पर इन जैसी कंडीशन अगर हो जाती है तो उसमें ये हमें हेल्प करती है। और क्लोरफेनामाइड मलेट की बात की जाए तो ये एंटी एलर्जिक है, जो कि एलर्जिक रिएक्शन की वजह से जो कफ होती है ये उसको ट्रीट करके वर्क करती है। और डेक्स्ट्रोमेथासोन जो हाइड्रोब्रोमाइड है, एक खांसी में ये रिलीफ दिलाता है। तो ये हमने आपको बताया इसके एस्टिकफ डी सिरप के बेसिक वर्क के बारे में। सो आगे हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट और यूजेस के बारे में। अगर साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट वो कुछ इस तरह रहते हैं, जैसे कि नोज़िया हो जाता है सबसे पहले, और वॉमिटिंग होना, या लॉस ऑफ एपेटाइट होना, या हेडेक होना। जैसे कि किसी पेशेंट का जी मचलाने लगता है, उल्टियाँ भी हो सकती हैं, या लॉस ऑफ एपेटाइट भी हो सकता है, और जो हेडेक है, हेडेक मतलब हल्का सर भारी सा भी रह सकता है। तो ये सभी जो साइड इफ़ेक्ट हैं ये बहुत ही रेयर केस में होते हैं, वैसे तो नहीं होते हैं। सो अब हम जानते हैं एस्टिकफ डी सिरप के यूजेस के बारे में। तो इसको हम जो यूज़ कर सकते हैं इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ। अगर किसी पेशेंट को ड्राई कफ अगर हो रहा हो तो आप बेझिझक एस्टिकफ डी सिरप को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं पेशेंट को। अगर किसी भी पेशेंट को ड्राई कफ हो रहा हो जिसमें बलगम नहीं आ रहा हो, तो उस कंडीशन में आप ये ड्राई कफ दे सकते हैं, और उसमें क्या है कि पेशेंट को रिलीफ मिलेगा। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग मी। शेयर, सब्सक्राइब, लाइक टू आवर यूट्यूब चैनल।